अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं लाइफ हैक्स। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको पानी वाली मोटर के अंदर से आने वाली नाखुशगवार आवाज़ को ख़त्म करने के हवाले से बताऊंगा। दरअसल ये आवाज़ मोटर से ऑयल कम हो जाने की वजह से आती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस मोटर में ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम है, जिस वजह से ऑयल की मिकदार कम हो गई है। लिहाजा अब हम इस मोटर में नया ऑयल डालकर इस आवाज़ को ख़त्म करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास मोटरसाइकिल का बचा हुआ इंजन ऑयल है तो उसे भी आप मोटर में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैं अपने मोटरसाइकिल के इंजन ऑयल को मोटर में इस्तेमाल कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, आपने मोटर में इतना ऑयल डालना है कि ऑयल गेज का जो पैमाना है वो इसमें आधा भीग जाए। लिहाजा आपने इससे ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि मोटर पहले कितना शोर कर रही थी और अब मोटर बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और कम आवाज़ के साथ चल रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में करें।